दोस्तों, अपने वीडियो को अट्रैक्टिव बनाने के लिए आपको अपने वीडियो के अंदर साउंड इफेक्ट्स को जरूर यूज करना चाहिए, लेकिन एक परफेक्ट साउंड इफेक्ट को सर्च करने के लिए आपको बहुत सी वेबसाइट को विजिट करना पड़ेगा। लेकिन आपको ये नहीं करना है, आपको केवल इस वेबसाइट पर विजिट करना है और यहां पर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। जो भी साउंड इफेक्ट आपको पसंद आता है उस पर जस्ट आपको टैप करना है और नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड MP3। इस पर आप टैप करके आप अपने साउंड इफेक्ट को इजीली डाउनलोड कर पाएंगे। और ऐसी और इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए मुझे फॉलो करें और मेरे YouTube चैनल टेक गुरु ऑर्बिट को सब्सक्राइब करें।